आसानी मेडिकल स्टोर से जो है वो इजीली मिल जाता है। तो इंशाल्लाह आपको डालने का तरीका भी दिखाते हैं। ये देखते हैं, इसको थोड़ा टेढ़ा करना है ताकि इसकी आँख के अंदर जाए। हम सब भाइयों के लिए है जो कहते हैं जी तूड़ी जानवर नहीं खाता, और फिर दूसरा गिला होता है दोस्तों का कि तूड़ी के ऊपर जानवर नहीं पलते हैं। वही अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं आपका दोस्त डॉक्टर अब्दुल्ला। तो उम्मीद करता हूँ सब भाई खैरियत से होंगे। अच्छा यार, अभी इस टाइम जो है ना जानवरों की फीडिंग टाइम है, तो आपको जो है मैंने कहा फीडिंग करवाते हुए भी दिखा देता हूँ। तो और सेकेंडली 2 इशू थे जो आपके साथ डिस्कस करने थे। सर, ये जो बारिशें वगैरह हुई हैं इसकी वजह से ना मेरे दोनों जानवर थोड़ी बीमारी में आए हैं, तो उसके हम ट्रीटमेंट करने लगे थे। मैंने कहा साथ साथ भाइयों को दिखा देते हैं ताकि उनके लिए भी इंफॉर्मेशन जो है इन्फॉर्मेटिव एक टॉपिक बन जाए। तो आपको पहले दिखाते हैं कि क्या क्या इशू हुआ है, उसके बाद इंशाल्लाह इनको फीड करवाते हुए भी आपको दिखाते हैं। तो ये माशाल्लाह जी हमारे जानवर हैं। ये इतलाल है और वो वर्षा है, ये फ़ीमेल है और ये मेल है जैसा कि आप जानते हैं, और वो हमारी अजवा इनकी माँ खड़ी हुई है। तो दोस्तों ये ना इशू ये हुआ है कि जैसा आप जानते हैं कि बारिश काफ़ी आई है, और सेकेंडली एक और इशू ये हुआ है, एक तो बारिश की वजह से मेरे जानवर बीमारी में आए हैं, और दूसरी रीज़न ये हुई है कि मेरे ना आपको पता है कि हमारी 2 एंट्रीज़ हुई थी हमारे फार्म के ऊपर, जो कि वो थी जो कि अकीके के लिए हम जानवर लेके आए थे। तो वो तो अल्लाह के राह में कुर्बान हो गए, लेकिन यह है कि उसमें से एक जानवर को ना थोड़ा सा नज़ला टाइप हल्का सा था, उसकी रीज़न की वजह से जो है मेरे जानवर जो हैं वो बीमारी में आए हैं। तो आपको दिखा देते हैं पहले क्या बीमारियां क्या हुई हैं, उसके बाद इंशाल्लाह इसकी सिम्टम्स भी दिखाते हैं, अलामात भी, और उसके बाद इलाज भी इसका बताते हैं। सबसे पहले ये देखें जी, हमारा ये इतलाल है मेल। इसकी अब आँख देखें, मैं आपको आँख अगर ये दिखाए तो ये देखें, आँख जो है इसकी फुल जो है वो ख़राब हुई पड़ी है। ये देखें, मतलब पानी रिस के, एक तो पानी बहुत निकल रहा है, और दूसरा ना इसके थोड़ी सी झिल्ली टाइप आगे आई हुई है। एक तो ये इसको इशू हुआ है, और दूसरा इसको जो है ना नज़ला भी था थोड़ा, उसकी वजह भी यही थी कि बारिशें वगैरह थी, इस वजह से जो है एहतियात नहीं हो सकी, तो नज़ले के अंदर भी आ गया। और तीसरा जो इसको मसला हुआ है वो ये है कि ये मिली हुई मेंगने कर रहा है। ये देखें, ये आपको दिखा देता हूँ मैं, ये देखें मिली हुई मेंगने कर रहा है। इसके अलावा ये देखें जुड़ी हुई मेंगने कर रहा है। तो इसका इंशाल्लाह भी ट्रीटमेंट जो है मैं करने लगा हूँ। तो 2-3 चीज़ें ऐड करूँगा। सबसे पहले तो जो है वो आपको जो है दिखाऊँगा कि इसको हमने पिलाना किस तरह है। एक जो है वो आई ड्रॉप है वो डालना है मैंने, और दूसरा जो है इसको मैंने इंशाल्लाह बाय माउथ जो है इसको खिलाना पिलाना है, वो इंशाल्लाह आपको दिखाते हैं। तो सबसे पहले इसका ट्रीटमेंट कर लेते हैं, बाद में इंशाल्लाह इनका वंडा बना पड़ा, वो देखें वंडा बना के मैंने रखा हुआ है। तो इंशाल्लाह उसके बाद इनको वंडा भी डालेंगे, लेकिन पहले ट्रीटमेंट है। तो इंशाल्लाह ट्रीटमेंट के बाद जो है वो आपको जो है इंशाल्लाह वंडा डाल के दिखाते हैं। सबसे पहले जो है वो ड्रॉप्स डाल लेते हैं जानवर के। ये देखें, ये बेटनिसोल एन के ड्रॉप्स हैं। ये ना बेटनिसोल बेसिकली स्टेरॉइड है, ये एंटी इन्फ्लेमेटरी भी होता है। जो आपके इशू वगैरह होता है ये इंसानी मेडिकल स्टोर से जो है वो इजीली मिल जाता है। तो इंशाल्लाह आपको डालने का तरीका भी दिखाते हैं। ये देखते हैं, इसको थोड़ा टेढ़ा करना है ताकि इसकी आँख के अंदर जाए। ये देखते हैं, ये 3 ड्रॉप्स जो है मैंने डाल दिए हैं। अब दूसरी आँख में भी डालने हैं, क्योंकि ना इससे जानवरों को अंधेपन का भी इशू हो सकता है, इसलिए ये ट्रीटमेंट करना बहुत लाजमी था। ये देखेंगे, अब हम दूसरी आँख का अंदर डालने लगे हैं। थोड़ा तंग ज़रूर करते हैं, मगर ये कि इसको डालना आपने इस तरह करके ही है, नहीं तो इसका एक और तरीका होता है, आप जो है स्प्रे भी कर सकते हैं, लेकिन वो बेटनिसोल एन का स्प्रे करना ज़रा मुश्किल हो जाता है। एक ड्रॉप डाल गया, और दूसरा जो देते हैं ये माशाल्लाह जी दूसरा ड्रॉप भी हमने डाल दिया। आपने ये देखना कि आँख के अंदर जाए ड्रॉप, ठीक है। और अब जो है एक तो हमने आँखों की दवाई का दे दिया, अब जो है एक और चीज़ है, अब हमने इसको ये दवाई पिलानी है। ये आपको पता होगा ये बच्चों की जो है वो ग्राइव वाटर इसको कहलाता है। अभी मेरे पास सुरिंज नहीं थी, इसलिए डेट्स वाई मैं जो है अब इसको जस्ट इस तरह ही पिला रहा हूँ, क्योंकि मेरे पास ना सुरिंज थोड़ी सी वो नहीं है। देख लें मैं साइड से पिला रहा हूँ, कभी भी सामने से नहीं पिला रहा। ये जो मिली हुई मेंगने कर रहा है, ये उसका इलाज जो है मैं कर रहा हूँ फ़िलहाल। इंशाल्लाह इसको ग्राइव वाटर दिया है मैंने। ये तकरीबन मुझे आइडिया है कि इसके अंदर 10 ml है, तो आपने 10 ml जो अपने जानवर को पिला देना है। और इसके साथ जो है आपने खुश्क जो है वो रस जो होता है, ये देखें ये मज़े का, इसलिए वो जानवर जो है खुद पीना भी चाह रहा है।
तो ये माशाल्लाह मैंने पिला दिया। और रात को मैंने एक और चीज़ के अंदर ऐड की थी, सूखा रस नहीं होता जो, वो मैंने इसको खिलाया था। माशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह काफ़ी हद तक इसकी मेंगने सही हैं। तो मैंने कहा भाइयों के साथ जो है इलाज भी शेयर करते हैं। ये कॉमन मसले हैं जो अक्सर आ जाते हैं, या आँखों का, ये बारिशों की वजह से आँखों नज़ले का प्रॉब्लम आता है। और दूसरा जो है ये मिली हुई मेंगने, जब आप वंडा दे रहे होते हैं ना, तो मिली हुई मेंगनों का बड़ा इशू आ रहा होता है। और इसकी मिली हुई मेंगने क्यों आई हैं, इसकी रीज़न भी इंशाल्लाह किसी नेक्स्ट वीडियो के अंदर बताऊंगा मैं, क्योंकि आप जैसे जानते हैं कि मेरा एक्सपेरिमेंट चल रहा है अल्हम्दुलिल्लाह, इस इतलाल पे चल रहा है। तो कि इसको ना फैटनिंग वगैरह के लिए और सारा इसका चल रहा है। इंशाल्लाह आपको सारी एवरीथिंग डिटेल्स ही चैनल के ऊपर मिलेगी। अब जो है माशाल्लाह खाने का टाइम हो गया, आपको जो है खाना डाल के दिखाते हैं। लो ये माशाल्लाह जी ये देखें, ये वंडा मैंने बना दिया है, तूड़ी के अंदर ही है वंडा, और इसके अंदर मुख्तलिफ चीज़ें ये देखें किस तरह उछल रहे हैं। देखें ना ज़्यादा गीला है ना ज़्यादा खुश्क है। ये माशाल्लाह पूरी आपको फॉर्मेशन बना कर दिखाई हुई है इसी चैनल पे। अगर आपको चाहिए हो तो इंशाल्लाह दोबारा नेक्स्ट वीडियो मैं चढ़ा दूँगा। तो ये माशाल्लाह जी जानवर हमारे खाना शुरू हो गए हैं। देखें कितना शौक़ से खा रहे हैं, ये तूड़ी ही खा रहे हैं। और मज़े की आपको इधर ना मैं एक चीज़ बताता चलूँ कि लोग ये जो कहते हैं ना कि तूड़ी के ऊपर जानवर नहीं पलते हैं, इसके अंदर मैं आपको एक चीज़ शेयर करना चाहूँगा कि अल्हम्दुलिल्लाह इन जानवरों को जो है ना सब्ज़ चारे से ज़्यादा खुश्क चारे की जो है वो फ़िक्र होती है। उसकी मिसाल ये है, ये देखें आपको ग्रीन पट्टे ज़ाया किए हुए नज़र आ रहे होंगे। रात को जो है ना ये हमारा इतलाल जब मेंगने कर रहा था तो मैंने सोचा कि हम जो है ना ग्रीन पट्टे दे देते हैं, लेकिन ग्रीन पट्टे मैंने दिए, लेकिन इन्होंने बोल के तंग कर दिया मुझे। ग्रीन पट्टों को हल्का सा मुड़ लगाया, उसके बाद जो है इन्होंने छोड़ दिया। अब ये देखें माशाल्लाह कितने ज़बरदस्त तरीके से खा रहे हैं, माशाल्लाह शौक़ से खा रहे हैं। ये उन सब भाइयों के लिए है जो कहते हैं जी तूड़ी जानवर नहीं खाता। और फिर दूसरा गिला होता है दोस्तों का कि तूड़ी के ऊपर जानवर नहीं पलते हैं। वही तूड़ी के ऊपर असल में नहीं पलते हैं, उसको अच्छा वंडा आपको देना पड़ता है। तो अल्हम्दुलिल्लाह हमारा एक्सपेरिमेंट चल रहा है। बाकी जिस तरह भी हुआ, जो भी हमारा रिज़ल्ट वगैरह हुआ, इंशाल्लाह आपके साथ शेयर भी होता रहेगा। तो अल्हम्दुलिल्लाह ये थी आज की रूटीन। और ये जो है वो 2-3 थे इलाज जो मैंने आपको बताने थे। तो ये ट्रीटमेंट्स वगैरह हमने कर दिए अल्हम्दुलिल्लाह। तो जो नज़ला हुआ था लास्ट में मेरे इतलाल को, उसके लिए मैंने ट्रीटमेंट कुछ नहीं किया था, जस्ट जो है वो मैंने ये आंखों के ड्रॉप्स ही डाले थे, क्योंकि ये आंखों से जब डालते हैं ना तो आपके सारे ये नाक गला आपस में मिला होता है। तो अल्हम्दुलिल्लाह उसी से मेरा नज़ला तो कवर हो गया, लेकिन ये आंखों वाला जो है ना, पहले एक आंख को मसला हुआ, फिर दूसरी आंख को मसला हुआ, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह अब काफ़ी हद तक जो है ट्रीटमेंट दुरुस्त है। ये वीडियो भी मैंने अभी इसलिए लगाई है ताकि पहले मैंने खुद एक्सपेरिमेंट किया है, ड्रॉप्स डाले हैं और ग्राइवेटर पिलाया है, उसका रिज़ल्ट आया तो आपके साथ शेयर कर रहा हूँ मैं। तो अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो इसको लाइक करें, दूसरे के साथ शेयर करें और कमेंट करें। अगर कोई सवाल हो या कोई तजवीज़ वगैरह हो तो आप शेयर कर सकते हैं। तो इंशाल्लाह मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो के अंदर, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।